तो उसमें इसको और इसके भाई को अरेस्ट किया था और उसकी जो प्रोसीडिंग्स हैं वो भी कोर्ट में चल रही है जिसके लिए कल जाप्ता में इसको कोर्ट में दिवालीपुरा कोर्ट में लेके जाया गया वहाँ पे ये किसी तरीके से जो है जो जाप्ता थी उससे ये निकल के फरार होने में कामयाब हुआ तो जिसके चलते फिर जो है तपास हाथ धरी गई उसमें एक गुना भी अकोट, अकोटा पुलिस स्टेशन में इसका रजिस्टर कराया गया है तो हमने कैमरा सीसीटीवी के लिए हमने टीम्स लगाई उसके बाद हमारा जो टेक्निकल इंटेलिजेंस है उसके आधार पे हमने देखा कि ये यहाँ से जो है पैदल डोमाट की तरफ गया है डोमार्ट से इसने कोई व्हीकल जो है इसने यूज़ किया है या तो बस या कोई वो अभी तवास हमारी चल रही है वहाँ से ये सूरत के लिए निकला सूरत में इसकी जो है सिस्टर रहती है बहन वहाँ पे रहती है तो हमें जो है एक इंटेलिजेंस मिला था कि शायद यहाँ से अपनी बहन के पास जाने वाला है तो हमने एक टीम जो है सूरत में भेज दी थी तो वहाँ पे फिर हमने हम वेट किया तो ये वहाँ पे जब आया तो हमने इसको पकड़ा अभी इसमें इसने कौन सा व्हीकल यूज़ किया है इसके पास पैसे कहाँ से आए या क्या था वो अभी तपास जो है चल रही है उसके अलावा एक सी पी है एक एक्वायरी दी है कि इसमें कि कोई निष्काजी तो नहीं है तो वो मेन तपास अभी चल रही है था। ये तीन सौ दो का आरोपी था एक पटेल मर्डर केस में इसको जो है दिपेन पटेलिंग सुरक्षा बल उसके साथ इसको देखे हुए बोल रहा हूँ जापता में इसको कोर्ट के सामने पेश करने के लिए लेके गया जाया गया था वहां से ये निकलने में कामयाब हुआ है किस तरीके से निकलने में हुआ? ये वहां से पुलिस को चकमा देने में कामयाब हुआ और वहां से ये भाग तो। गया देखिए इसकी अभी जैसे मैंने बताया कि इसमें कि ये जो पूरा भागने का प्रकरण हुआ है उसमें यहाँ पे क्या हुआ कोर्ट में उसके लिए इंक्वायरी दी है कि भाई वो किस तरीके से भाग भागने में मतलब वो कामयाब हुआ है उसकी तपास भी जारी है उसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ से सूरत हमने पकड़ा है ये जो है है हमें पता कि लेके गया लेकिन पैसे कैसे आए कौन उसका कहना अभी बहुत क्लियर उसने कुछ अभी बताया नहीं है वो तो मतलब बोल रहा था अपनी सिस्टर से मिलने जाना है लेकिन अभी प्रिलिमिनरी बेसिस पे बहुत अभी कुछ ऐसा કહા નહી જા સકતા કે વો ક્યુ ગયા કે કે કિયા અભી ફિલાલ બહોત હી પ્રિલિમિનરી સ્ટેજ હે તો જેસા જેસા તપાસ મે આયેગા તો આપકો ખતરા આ જાયેગા મિત્રો જી ન્યૂઝ ગુજરાતી માં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે દીપેન પટેલ ના હત્યાનો આરોપ કોર્ટ માં થી પોલીસ જબતા માં થી ફરાર થયા બાદ ક્રાઈમ બ્રાન્ચ એ સુરત થી જડપી પાડ્યો છે દીપેન પટેલ ના હત્યા आर पी हार्दिक प्रजापति दिवाड़ीपुरा कोर्ट में तारीख होवा थी तेने पुलिस जाब तह이터 कोर्ट में लावामा आवे बाद ते पुलिस ने चकमो આપી फरार થઈ ગયો હતો કે પોલીસે ગણત્રીના કલાકોમાં તેને સુરતથી દબુચી લીધો હતો શહેરના આરટીઓમાં નંબરプレートની કોન્ટ્રાક્ટ કરાવતા દીપન પટેલની હત્યા તેના ધંધાદારી હરીફ हार्दिक प्रजाપતિએ પ્રેમ પ્રકરણના મામલે રિપેરની હત્યા કરી હતી હત્યા બાદ પુરાવાનો નાશ કરી ગાડી नर्मदा કેરળમાં નાખી દીધી હતી પોલીસે આરે હત્યા કેસમાં હાર્દિક પજપતિ અને તેના ભાઈની ધરપકડ કરી હતી ગુનામાં કામમાં સેન્ટર જલમાં દરમિયાન તેની દેકાળે કોર્ટમાં તારીખ હોવાથી પોલીસ જપ્ત હેટર હાર્દિક પજપતિને તથા તેના બળથે કોર્ટમાં હાજર કરવા માટે યવાળી પુરા કોર્ટમાં લાવવામાં આવ્યા હતા જે કોર્ટની પ્રક્રિયા પૂર્ણ થયા બાદ फरार हो नक्की कर मुजब नास्त करने पोलिस ज्ञा कोट कैटीन में जाइए नाश्ता कर बाद वेसी में हाथ धोवा बहाने पुलिस ने नजर चूकने कोर्ट संकल में रिवॉल्व कूदी फरार थी गये